वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ये एमओ है गन की, टॉय गन है लेकिन एकदम रियल गन की तरह चलती है भाई। ये देखिए एमओ रिमोट कर दिया। कमेंट में जरूर बताना है कौन सी गन है भाई। इस गन की हर क्वालिटी देखो एकदम ओरिजिनल की तरह है भाई। ये देखो कैमिकल डालती है एकदम वाह ओरिजिनल। इसको लगा देखो